दोस्तों मेरे पास यहाँ पे एक टेबल फैन का रोटर है। तो इस रोटर को आप गौर से देखिए। फैन हमारा जब भी नॉइज़ करेगा तब आप इस वाले सैप को देखिए। यहाँ पे दोनों साइड से घिस गया है। इसके ऊपर एक बुशिंग लगता है जो फैन घूम घूम के कई दिन यूज़ करने के बाद ये जो सैप है वो घिस जाता है। घिसने की वजह से हमारा फैन जो है नॉइज़ करना स्टार्ट कर देता है। तो अब हमें क्या करना है, इस वाले सैप को चेंज करना है। इसको प्रेस मशीन पे लगा करके चेंज कर सकते हैं और हमारा फैन फिर से नॉइज़ फ्री हो जाएगा। तो इस वाली वीडियो को लाइक शेयर करना और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक इसको शेयर करना, और चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना।